माशाल्लाह माशाल्लाह, ये नुकरा ओए माशाल्लाह मस्ती में। महबूब सीधा कर यार, मानी इसको बिल्कुल इस तरफ इस तरफ। माशाल्लाह। कमेंट में ज़रूर बताइए भाई आप लोगों को कैसा लग रहा है ये बछड़ा, खूबसूरत बछड़ा नुकरा माशाल्लाह। कितना प्यारा फेस है इसका। माशाल्लाह। अरे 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 अरे, फुल मस्ती के मूड में। माशाल्लाह, स्टाइलिश पोजेस दे रहे हैं अपने। ओ खैर, मस्ती में मस्ती में। अरे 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 अरे, फुल ऑल्टर। रेहान हट जा। किसान का बच्चा बन के खड़ा हो जा। वो दूर ले जा और लेकर आ करके उसको। कभी कभार देखने को मिलती हैं भाई ऐसी मस्तियाँ। माशाल्लाह। अच्छा है, मस्ती करता है, अच्छा है। अच्छा शेयर ज़रूर करें भाई, सब्सक्राइब करें चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ।